जब हमें नींद लगती है और हमारे बगल में कोई जोर जोर से खर्राटे ले रहा होता है तो हम बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है कि खर्राटे आते किस वजह से हैं? इसका कारण है हमें सांस लेने के रास्ते में किसी अवरोध का होना। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और ऑक्सीजन की मात्रा घट जाती है, तब हमें अधिक ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, जिसे पूरा करने के लिए हम जोर जोर से सांस लेते हैं। लेकिन सांस लेने में अवरोध होने के कारण हमें परेशानी होने लगती है और खर्राटे आने लगते हैं, जिसे विज्ञान की भाषा में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहते हैं। ये बीमारी मोटापा होने के कारण या नाक से लेकर सांस नली तक कोई भी कारण हो सकता है। गाइस, अगर आपको ये फैक्ट जानकर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।